एक छोटे से गांव में एक शरारती बिल्ली मन्नू रहती थी। मन्नू को खाने का बेहद शौक था, खासतौर पर मछली और दूध। हर रोज वह किसी न किसी तरह खाने की तलाश में निकलती और कुछ न कुछ चट कर जाती। एक दिन मन्नू को बहुत जोर की भूख लगी। उसने गलियों में इधर उधर देखा, मगर कहीं भी खाने की कोई चीज नजर नहीं आई। अचानक उसकी नजर एक खुली खिड़की पर पड़ी, जहां एक प्लेट में गर्मा गर्म मछली रखी थी। मन्नू की आंखें चमक उठीं। वह धीरे धीरे खिड़की के करीब गई और छलांग लगा दी। जैसे ही उसने मछली पर पंजा मारा, अंदर से एक बूढ़ी औरत की आवाज आई, अरे शरारती बिल्ली, फिर चोरी करने आई हो? मन्नू घबराकर पीछे हटी, लेकिन भूख इतनी ज्यादा थी कि वह रुक न सकी। बूढ़ी औरत को मन्नू पर तरस आ गया। उसने मुस्कुराकर एक प्लेट में दूध डाला और कहा, अगर तुम भूखी हो तो सीधे आकर मांग लिया करो, चोरी अच्छी बात नहीं। मन्नू खुश होकर दूध पीने लगी और सोचा, मेहनत और ईमानदारी से मिलने वाला खाना ही सबसे मजेदार होता है।